सब्सक्राइब करें मेरे चैनल अर्बन रसोई को और सबसे पहले मेरी रेसिपीज देखने के लिए बेल बटन पर क्लिक करें। हे गाइस, मैं हूं स्वाति और आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूं कफ एंड कोल्ड से रिलेटेड कुछ होम रेमेडीज। ट्रस्ट मी गाइस, ये ऐसी होम रेमेडीज हैं जिससे आप अपने सर्दी और जुकाम को बस 1 से 2 दिन में आसानी से अपने घर में ही ठीक कर सकते हैं। इसे मैं खुद और मेरी फैमिली भी फॉलो करती है और इसमें जितने भी इंग्रेडिएंट्स यूज किए गए हैं सारे आपके किचन में इजीली अवेलेबल रहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम पहली होम रेमेडी के साथ। यहाँ मैंने 1 से 1.5 टेबलस्पून करीब अजवाइन लिया है। इसे मैं एक छोटे फ्राई पैन में गरम करके इसे धुआं उठने तक गरम करूंगी। जैसे ही इसमें से धुआं आने लगे इसे हमें अपनी नोज के थ्रू अपने अंदर लेना है। इससे हमारा सर्दी और जुकाम बहुत जल्दी ठीक होगा। इनफैक्ट 1 से 2 बार में ही हमें फर्क महसूस होने लगेगा। जब इसमें से धुआं निकलना बंद हो जाए हम देखेंगे कि अजवाइन जल सी गई है। अब हम इसे एक हैंकी में निकाल लेंगे और इसकी पोटली बना के इसे धीरे धीरे सूंघते रहेंगे जब तक कि ये नॉर्मल टेम्परेचर पे ना आ जाए, या चाहे तो रात को आप सोते समय इसे अपने पिलो के पास में भी रख सकते हैं। नेक्स्ट रेमेडी है हल्दी और नमक की। यहाँ मैं आपको 1 टाइम का डोज बता रही हूँ और इसे आपको दिन में कम से कम 2 बार लेना है। यहाँ मैं 1/4 टीस्पून करीब हल्दी ले रही हूँ और उससे ही कम, थोड़ा सा कम नमक लेंगे और इस हल्दी और नमक को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हमें गुनगुने पानी के साथ लेना है। याद रखें कि पानी का गुनगुना होना बहुत जरूरी है। इस हल्दी और नमक को मिक्स करने के बाद इसे आप फाँक लीजिए और ऊपर से गुनगुना पानी पी लीजिए। हल्दी और नमक को साथ में लेने से आपका जो जमा हुआ कफ है वो भी लूज होके बहुत जल्दी निकलेगा और कफ से आपका गला चोक भी नहीं होगा। इससे आपको बहुत जल्दी आराम मिलेगा। नेक्स्ट रेमेडी है हमारी काढ़ा। यहाँ मैंने कुछ इंग्रेडिएंट्स लिए हैं जैसे तुलसी, चाय पत्ती, अदरक, 4 से 5 काली मिर्च, 1 से 2 चुटकी हल्दी और लौंग। अब हम 2 कप पानी उबलने के लिए रखेंगे। सबसे पहले उसमें चाय पत्ती डालेंगे, उसके बाद तुलसी और धीरे धीरे करके सारे इंग्रेडिएंट्स। यहाँ मैंने अदरक को कूट लिया है, थोड़ा सा काली मिर्च को भी कूट लिया है, हल्दी और लौंग, और इन्हें हमें तब तक उबालना है जब तक कि ये आधा न रह जाए। यानी 2 कप पानी को हमें 1 कप पानी में कन्वर्ट करना है। जैसे ये उबल जाए इसे हम छान लेंगे और इस काढ़े को हमें थोड़ा सा गर्म ही पीना है, बहुत ज्यादा ठंडा करके नहीं पीना है। इससे आपके कफ में, कोल्ड में और थोड़ा बहुत अगर आपको फीवर होगा तो उसमें भी आपको बहुत आराम मिलेगा। नेक्स्ट रेमेडी है हमारी बादाम की। एक छोटे से फ्राई पैन में हम 4 से 5 बादाम को भून लेंगे। इसे हमें लो फ्लेम पे तब तक भूनना है जब तक कि इसमें हल्के से काले चित्ते ना आ जाए। वीडियो में आप देख सकते हैं कि कैसे मैंने इन्हें भूना है और इनके ऊपर हल्के हल्के काले चित्ते आ गए। बस अब इसे हमें गरम गरम ही खा लेना है। और लास्ट रेमेडी है मेरी गुनगुना पानी। पूरे जुकाम के टाइम में आप लगातार गुनगुना पानी पीते रहिए। यह आपके कफ को भी लूज करने में हेल्प करता है और इससे आपका जुकाम भी बहुत जल्दी ठीक होता है। तो गाइज, ये थी मेरी सर्दी और जुकाम पे कुछ होम रेमेडी जिसे आप आसानी से अपने घर में फॉलो कर सकते हैं। अगर आपको बहुत ज्यादा जुकाम है या जुकाम को जल्दी ठीक करना है तो आप 2 रेमेडी को 1 दिन में फॉलो कीजिए। इससे आपको और भी फर्क पड़ेगा। मेरे बाकी के वीडियोस को देखने के लिए आप दी गई लिंक्स पर क्लिक कर सकते हैं और मेरे चैनल को विजिट कर सकते हैं।